भक्तों, अगर तुम्हें कोई अच्छा लगता है तो याद रखो, अच्छे तुम हो वो नहीं। और यदि अगर कोई तुम्हें बुरा लगता है तो याद रखो, बुरा वो है क्योंकि तुम तो अच्छे हो। ये बिग बॉस वाले सारे सुबह उठते ही नाचन लग जाते हैं। एक हमें ससुर, हमें 1 घंटा यही पता करने में लग जाते हो कि हम कौन है और कहाँ हैं। अरे लगता है किसी बाबा का सत्संग चल रहा है, देखते क्या भोग रहा है। आज के जमाने में सत्संग उसी बाबा का अच्छा लगता है जिसके पंडाल में गर्मा गर्म समोसा, जलेबी और अदरक वाली चाय मिले, वरना ज्ञान तो किताबों में भी बतेरा पड़ा है। चल चल के देखे, कुछ खाने को मिल जाएगा। चल देख लेते हैं। बाबा की जय हो, बाबा की जय हो। बाबा जी, मेरी एक पड़ोसन है, वो जब भी मुझे देखती है अपनी गेट की कुंडी लगा लेती है। बच्चा, अगर तुम्हें देखकर कोई भी दरवाजा बंद करता है तो याद रखो, कुंडी दोनों तरफ से होती है, तुम बाहर से लगा के भाग जाओ। तो आज का प्रवचन नंबर 2, जिंदगी में कोई भी चीज मांगो तो ऐसे मांगो जैसे वो तुम्हारे बाप की थी। बाबा जी अगर नहीं मिली तो कौन सा तुम्हारे बाप की थी? बाबा, आपकी कोई दासी वासी नहीं है? अबे गधे, दासी के चक्कर में तो मेरा उस्ताद जेल में है। बच्चा, बहुत पुरानी कहावत है, चोर को खांसी और संत को दासी हमेशा मुश्किलों में डाल देती है, इसीलिए हम दासी का लफड़ाई नहीं पालते। पिस्टल बाबा की, पिस्टल बाबा की जय हो, पिस्टल बाबा की जय हो। बाबा आपने शादी नहीं की क्या? रख दिया सालों ने दुखती नस पर हाथ। अब इन्हें अपने गुप्त रोग के बारे में कैसे बताऊं? अगर बालक हम शादी कर लेते तो यहाँ नहीं होते। बाबा कहाँ होते? किसी बॉस के तलवे चाट रहे होते। पिस्टल बाबा की जय हो, पिस्टल बाबा की जय हो। बाबा आपने कोई गर्लफ्रेंड भी नहीं बनाई? पटाई थी बेटा, मगर छोड़ दिया उसने मुझे ये कहकर कि तुम जनरल कास्ट के हो, पता नहीं मेरे बच्चों को नौकरी मिलेगी कि नहीं। पिस्टल बाबा की जय हो, पिस्टल बाबा की जय हो, पिस्टल बाबा की जय हो। याद रखो, सिंगल होना करेले की तरह होता है, कड़वा बेशक होता है लेकिन सेहत के लिए लाभदायक होता है। बाबा वो देखो, एक नशेड़ी सीधा इधर ही चला आ रहा है। बड़ा मतलब ही अकेला ही पी के आ रहा है। थोड़ी सी हमारे लिए भी लिया था, सुबह से गला सूखा जा रहा है। मतलब इंसान, मतलब ही ना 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 ना, दारू और सिगरेट पीने वाला इंसान कभी मतलब ही नहीं हो सकता। कैसे? जिसे बेटा अपने शरीर से ही मतलब नहीं है, वो दूसरों के बारे में क्या बुरा सोचेगा। बच्चा, इतनी दारू पियोगे तो मृत्यु के बाद सीधा नर्क में जाओगे। तो बाबा जो वो दारू बेच रहा है उसका क्या होगा? तो बच्चा वो भी नर्क में जाएगा। और जो ठेके के सामने जो नमकीन बेच रहा है उसका क्या होगा? उसको भी नर्क में जाना पड़ेगा। तो बाबा फिर तो नरक ही ठीक है। बाबा कृपा करो बाबा। क्या हुआ बच्चा? बाबा मेरी बीवी का एक्सीडेंट हो गया है, मुझे पहचान नहीं पा रही है। अरे बेटा, ये एक्सीडेंट नहीं, खुदा का करम है और भगवान की रहमत है तुझ पर। जा बेटा जा, जी ले अपनी जिंदगी बिना रोक टोक। हाँ बाबा
आपने मुझे जीने की नहीं राह दिखा दी। बाबा की जय हो, बाबा की जय हो, बाबा की जय हो। जिधर देखो उधर किस्से हैं बीवी के। कोई ला के रो रहा है, कोई साला लाने के लिए रो रहा है। अरे जा दुखी आत्मा, मुझे देख मैं कितना खुश हूँ। बाबा ने मुझे खुश कर दिया है। ना बेटा ना, वो दुखी है, उसे ठेस मत पहुंचाओ, बल्कि उसे ठेके तक पहुंचाओ। जाओ बेटा, जरा इन्हें ठेका दिखा के आओ। जी गुरुजी। भक्तजनों, मैंने जिंदगी में जितना भी सफर किया है, एक अनुभव किया है कि ट्रेन कभी पंचर नहीं होती। बाबा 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 बाबा। अरे ये कहीं उसका भाई तो नहीं जिसका मैंने कल कत्ल किया था? अब तो इसे पीटना ही पड़ेगा। ओ बाबा गिर गए, बाबा गिर गए, बाबा गिर गए, बाबा गिर गए। ये तो बेइज्जती हो जाएगी, अब तो इसे मारना ही पड़ेगा। जटाकटाह संभ्रम भ्रमन्निलिम्प निर्झरी विलोल वीचि वल्लरी विराजमान मूर्ति। अरे हमें बाबा को छुड़ाना चाहिए। बाबा को छुड़ा लेंगे, वीडियो तो बन जाते पूरी पहले। बाबा जीत गए, बाबा जीत गए, बाबा जीत गए। मैं तो तुमसे मदद मांगने आया था, तुमने तो मेरी हड्डी पसली तोड़ दी। बोलो बच्चा, क्या बात है? बाबा मेरा सारा धंधा जीएसटी ने चौपट कर दिया। बाबा क्या काम करता है बेटा? बाबा सुपारी लेके लोगों को मारता हूँ, पेमेंट अकाउंट में आती है और अकाउंट अब आधार से लिंक है। ओहो हो बेटा, ये तो बहुत विकट परिस्थिति है। हाँ बाबा, इसकी वजह से मैं हर बार पकड़ा जाता हूँ। कोई उपाय बताओ बाबा। देखो बेटा, तुम्हारे पाप का घड़ा भर चुका है। तो घड़ा हटाकर ड्रम लगा दूं बाबा? अरे मूर्ख, यज्ञ करना पड़ेगा, महायज्ञ, तब जाकर तेरे सर से विपदा के बादल हटेंगे। तो करो ना बाबा, देर किस बात की है? मैं कुछ सामग्री लिख देता हूँ। तुलसी, नीलगिरी, कपूर, लौंग और हाँ नीम, तुम वो लेकर आ जाओ, यज्ञ शुरू कर देते हैं। ठीक है बाबा, फिर मैं ये सारे सामान लेके आता हूँ अभी। अबे क्या है? भगवान के नाम पे कुछ दे दे बाबा। ये ले मेरे बीकॉम की डिग्री और रख ले। बाबा रुलाओगे क्या? तो तुम्हें चाहिए तो मेरी इंजीनियर की डिग्री है? अरे कोई बाहर निकालो इसको, भगाओ यहाँ से। चले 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 बाहर को। चल चल बाहर। देख के बाहर को चल। तो भक्तों, जिस तरह काली मिर्च कभी गोरी नहीं हो सकती, ठीक उसी तरह गरम मसाला कभी ठंडा नहीं हो सकता। जय हो बाबा जी, जय हो बाबा की जय हो, बाबा की हो, जय हो। बाबा मैं ले आया, बाबा मैं सामग्री ले आया। ले आए, दिखाओ। लो बाबा। ये क्या है? बाबा इसमें सब कुछ है, नीलगिरी, कपूर, जो जो आपने कहा था सारा सामान इसमें है। अरे महामूर्ख, इससे यज्ञ करूं या तुझे यज्ञ में डाल दूं? इससे पहले कि मैं तुझे शराब दूं, यहाँ से चला जा। बाबा मैं एंटरप्राइड। बाबा टीचर। बाबा 100 पाइपर। बाबा कोई सी नहीं होगी तो देसी भी चलेगी। अरे गधो, शराब नहीं, श्राप श्राप। श्राप का मतलब भस्म कर दूंगा इसे। सबके गिलास निकल गए 2 मिनट में। ठरकी। हाँ तो भक्तजनों, आज का आखिरी ज्ञान। जीने के सिर्फ 2 ही तरीके हैं। पहला, सांस अंदर लो, दूसरा सांस बाहर छोड़ो। बाबा की जय हो, बाबा की जय हो। तो आज का ज्ञान यही समाप्त होता है। चलो भागो यहाँ से। हम चले जा रहे हैं, हमें तो बढ़िया लग रहा है। ना जाओ, चलो भागो यहाँ से।
हमारी इस वीडियो से हर जगह उजाला हो जाए और जो शेयर ना करे वो काला हो जाए। हमारी इस वीडियो से शहर भर में उजाला हो जाए और जो शेयर ना करे उसकी फुकरी गिर जाए।